ये देखो गाइस, मेरा दोस्त का हालत आज बहुत ख़राब है। इसके पीछे वाला टायर ख़राब हो चुका है। इसका 2-3 शायद लीक था। अब फिर से और एक हो गया है। इसका टायर भी बहुत पतला हो चुका है। नया टायर लगाना पड़ेगा। तो एक भैया की गाड़ी लेके आया हूँ मैं आज। ये वाला गाड़ी, इसको लेके ही टायर खरीदने के लिए जाना पड़ेगा। टायर खरीदने के लिए मैं और जम्बो जा रहे हैं। ये देखो गाइस, ये वाला टायर मैं लगाने वाला हूँ एवरेफ का। इसका प्राइस करीब 2000 के अराउंड है। इसको लगा के 2100 रुपया पड़ेगा। देखो दोस्त का भी ऑपरेशन चालू हो चुका है। भैया अभी दोस्त का पीछे वाला चक्का जो है ना वो खोल रहे हैं। उसके बाद टायर को निकालेंगे और नया जो टायर लिया है हमने, नहीं पहले टायर लगाने से पहले वो वॉश करेंगे थोड़ी सी ऑयल को, फिर अपने नया वाला टायर लगाएंगे भैया। ये वाला जो मशीन है, इससे टायर को अभी खोला जाएगा। देखो, ये उसको घुसा देंगे टायर के अंदर। ये जो घूम रहा है ना, ऐसे टायर भी बाहर आ जाएगा। ये देखो, ये आ गया टायर बाहर। थोड़ी देर रुक जा भाई, तू भी ठीक हो जाएगा। ये देखो, बाहर पीछे और एक दोस्त खड़ा है और वो जो हमारा टायर है एकदम। चीनी से जो करने पर वो जो स्क्रैच हो जाता है ना रिंग के साइड पे, वह भी इस मशीन से कढ़वाओगे तो कोई स्क्रैच नहीं पड़ेगी आपके रिंग पे। तो ये फिट हो गया अभी। अब इसको ये देखो हवा देंगे तो ये फटाक से फिट हो जाएगा रिंग्स। ये देखो हो गया। अब इस पे वो वेल लगाएंगे, फिर इसको हवा देंगे तो काम ख़त्म। ये वेल लगा लिया भैया ने। ये भैया ना बहुत अच्छा काम करते हैं। और इसको हवा देंगे। मीटर से चेक कर रहे हैं भैया हवा का जो प्रेशर है। और ये भी चेक कर लिया वेल से कहीं हवा तो नहीं निकल रहा है। अब क्या बाकी है भैया, कहाँ जा रहे हैं ये? ये जो ढक्कन है ना वेल में, वो कोई कचरा नहीं घुसेगा, इसलिए भैया ने लगा दी। अब हो रहा है हमारा दोस्त का पीछे वाला टायर फिनिश। फिटिंग होने के बाद दोस्त का ऑपरेशन सक्सेसफुल। हाँ हाँ भैया, लो ब्रेक पकड़ लिया। देखो अभी ये टाइट दे रहे हैं नट को।
और ये हो गया। वीडियो पूरा देखने के लिए थैंक्स। अभी मुझे काम पे जाना है तो मैं अभी काम पे जाऊंगा, बाकी ब्लॉग बाद में होगा।